दोस्तों, ऐसे चोरों के पिछवाड़े में तो बम लगाकर उड़ा देना चाहिए जो बेशर्मों की तरह चोरी करे। दरअसल दोस्तों, बच्चे का बाप यहाँ फ्री फायर खेल रहा होता है और इधर एक चोर आता है और बच्चे को चुराकर गाड़ी में बैठाकर लेजने लगता है। तभी इस औरत का कुत्ता सब देख लेता है और ये औरत अपने कुत्ते का गले का पत्ता खोल देती है और यह कुत्ता बच्चे को बचाने के लिए गाड़ी का पीछा करने लगता है। इधर यह आदमी बच्चे को बांधकर बच्चे के साथ वो हरकत करता है जिसको देखने के बाद आपकी रूह कांप जाएगी। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप खाना खाते हो तो वीडियो को लाइक करो, अगर आप दारू पीते हो तो वीडियो पर कमेंट करो। देखते हैं कितने लोग खाना खाते हैं। अंत में दोस्तों, ये कुत्ते का पिल्ला इस बच्चे को बचा लेता है।